फ्रेंड्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। ये मेरे पास है सैमसंग का सेट गैलेक्सी J4 और इसमें एंड्रॉयड 8.0 है। इसमें FRP लॉक लगा हुआ है। सबसे पहले आपने वाईफाई कनेक्ट कर देना है। ये मैंने पहले से वाईफाई कनेक्ट किया हुआ है तो मैं नेक्स्ट इसको कर रहा हूँ। ये एग्री। इसमें टॉक बैक भी वर्क नहीं कर रहा हूँ। ये सिम मेथड से भी किसी तरीके से बाईपास नहीं हो रहा, तो मैं आज आपको नया तरीका बताता हूँ। ये देख सकते हैं ये आगे नहीं जा रहा, तो आपने आ जाना है टॉक बैक में। आप होम स्क्रीन को 3 टाइम प्रेस करें या यहाँ से 2 उंगलियाँ रखेंगे, 2 फिंगर, तो ये टॉक बैक इसका ऑन हो जाएगा। मैं दोनों फिंगर मैंने रख दी हैं डिस्प्ले पे, तो इसका टॉक बैक ऑन हो जाएगा। ये टॉक बैक ऑन हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपने L प्रेस करना है और टॉक बैक सेटिंग में आ जाना है। L प्रेस करें और ये टॉक बैक सेटिंग में आ जाएं। यहाँ से अपने दोनों 2 फिंगर आपके काम करेंगे। ये मैं आपको दिखा दूं कि इसमें काम नहीं कर रहा। हेल्प एंड फीडबैक भी काम नहीं कर रहा है इसमें। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये डायरेक्ट छोटी विंडो में आ रहा है, तो कोई मसला नहीं है। हम इसको क्लोज कर देते हैं। आपने दोबारा डिस्प्ले पे L प्रेस करना है और यहाँ पे टेक्स्ट टू स्पीच सेटिंग में आ जाना है। इस पर आपने डबल टैप कर देनी है और आपने दोबारा L प्रेस करना है और यहाँ से आपने टॉक बैक को सस्पेंड कर देना है फ्रेंड्स। यहाँ पे होम की को आपने 3 मरतबा प्रेस करेंगे तो ये टॉक बैक सस्पेंड हो जाएगा। ये टॉक बैक सस्पेंड हो चुका है। ये मैंने सेटिंग पे क्लिक किया तो यहाँ से ये जैसे सेटिंग खुलकर आ जाती है, तो अपने ये वाला जो एरो है यहाँ पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे अपने लैंग्वेज में आ जाना है। ये अपने सेटिंग में आ जाएं। इंस्टॉल वॉइस डेटा, ये इंस्टॉल वॉइस डेटा में आ चुका है फ्रेंड्स। तो आपने क्या करना है, यहाँ से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं ये इंग्लिश सिलेक्ट कर देता हूँ। ये वाली लैंग्वेज मैंने सेलेक्ट कर दी है और मैंने इसका टॉक बैक भी ऑफ कर दिया है। इसको आपने इंस्टॉल कर देना है। यहाँ पे फ्रेंड्स हम इसको लिखते हैं सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र। ये वाली हमने एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये वाला सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र, इसको आपने डाउनलोड करना है। ये फ्रेंड्स डाउनलोड हो रहा है। ये वाला सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र, ये तकरीबन 70 MB से ज़्यादा की फ़ाइल है, तो मैं इसको फॉरवर्ड कर देता हूँ। फ्रेंड्स, आपने ये हमारा डाउनलोड और इंस्टॉल हो चुका है, तो आपने अभी क्या करना है, इसको ओपन कर देना है। एग्री कर दें फ्रेंड्स। अभी यहाँ पे आपने नॉट नाउ पे क्लिक कर दें। यहाँ पे आपने सर्च करना है। यहाँ से आपने गूगल अकाउंट मैनेजर भी डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं और यहाँ से मैं ये सर्च करता हूँ FRP फाइल से गूगल अकाउंट मैनेजर डाउनलोड करता हूँ। FRP file.apk ये वाली वेबसाइट से यहाँ से मैं गूगल अकाउंट मैनेजर डाउनलोड करता हूँ और लॉगिन की एप्लीकेशन भी यहाँ से ही डाउनलोड करता हूँ। यहाँ से आप एपेक्स लॉन्चर भी आपको मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं एपेक्स लॉन्चर भी।
फ्रेंड्स ये हमारी वेबसाइट खुलकर आ चुकी है, तो मैं यहाँ से गूगल अकाउंट मैनेजर डायरेक्टली उठा लेता हूँ। 8.0, 8, 9 और 10 को सेम ही लगता है, अलाउ कर दें, डाउनलोड। और यहाँ से अपने लॉगिन वाली एप्लीकेशन भी आपने उठा लेनी है, जहाँ से आपने अकाउंट को एंटर करना है, इसको ओपन कर दें, इंस्टॉल। ये गूगल अकाउंट मैनेजर है हमारा 8.0, ये इसको डन कर दें। यहाँ से मैं एप्लीकेशन उठाता हूँ FRP 1.0, ये लॉगिन की एप्लीकेशन है, ये डाउनलोड करें, इसको स्टार्ट डाउनलोड और ओपन कर दें, इंस्टॉल, ओपन कर दें। यहाँ से आपको ऊपर 3 डॉट नज़र आ रहे हैं फ्रेंड्स, तो मैं ओके पे ने क्लिक कर दिया और मैं यहाँ से इसको अभी आईडी लगा देता हूँ, यहाँ से आईडी लगा दें और नेक्स्ट कर दें फ्रेंड्स ये मैंने आईडी लगा दी, तो मैं इसको पासवर्ड लगा देता हूँ। फ्रेंड्स ये मैंने आईडी और पासवर्ड लगा दिया है, तो मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। देख सकते हैं फ्रेंड्स ये हमारा अकाउंट इस पर लग चुका है। तो आपने क्या करना है, आपने बैक आ जाना है, बैक, यहाँ से बैक, यहाँ से आपने बैक आ जाना है, बिल्कुल, स्टार्ट, नेक्स्ट, एग्री कर दें फ्रेंड्स। यहाँ पे थोड़ा टाइम लेगा। ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अकाउंट हमारा ऐड हो चुका है, तो आपने नेक्स्ट कर देना है। जस्ट ए सेकेंड, इतना ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। अगर 7.0 होता तो ज़्यादा टाइम लेता। नॉट नाउ, स्किप एनीवे, मोर, एक्सेप्ट, एग्री कर दें। यहाँ पे ओके कर दें फ्रेंड्स। एस्केप कर दें, एस्केप, फिनिश। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अभी आपने क्या करना है, इसमें जो आपने अकाउंट लगाया था वो आपने अकाउंट इसमें रिमूव कर देना है, और आप सेट को रीसेट भी कर सकते हैं। बहरहाल हमारा सेट बाईपास हो चुका है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।